What's up everyone, this is Aman Singh and you're watching yet another episode of my channel. So guys, आज है 16th of August, 15 अगस्त के बिल्कुल अगला दिन। मैं आज घर पे था तो सोचा छोटी सी एक वीडियो आपके लिए तैयार की जाए, क्योंकि बहुत टाइम से चैनल पे कोई वीडियो भी नहीं आई है। आज दिल्ली में वेदर कंपैरेटिवली बहुत अच्छा है। कल काफ़ी ह्यूमिड था, लेकिन आज हवा चल रही है सुबह से। मैं हवा का पूरा आनंद उठा रहा हूँ। आपको भी बाहर दिखाता हूँ कैसा वेदर है। चलते हैं बाहर बालकनी में और देखते हैं कैसी हवा चल रही है, कितनी धूप है, क्योंकि मैं अभी थोड़े टाइम से अंदर ही था। सुबह बाहर गया था तो देखा तो मौसम बहुत अच्छा है। लेट्स चेक। सो गाइस, हवा तो चल रही है एकदम बढ़िया से। नीचे बच्चे खेल रहे हैं, आपको आवाज़ आ रही होगी, माइंड मत करना, थोड़ा सा काला आ रहा हूँ। अब लाइटिंग अच्छी बढ़ रही है तो वेदर ओके है। सो गाइज, वेदर हो रहा है एकदम बढ़िया। मैं देखता हूँ कि किसी ना किसी बालकनी से अगर क्लाउड्स का एक अच्छा व्यू आ रहा है तो एक अच्छा टाइम लैप्स आप लोगों के लिए निकाल सकूँ और आप उसे कर सको एंजॉय। सो गाइज, आई होप आपको शॉर्ट्स अच्छे लगे होंगे। और अब आते हैं आज की वीडियो की मेन बातचीत पे, मेन मुद्दे पे, जो आज की वीडियो का टाइटल भी है, जरूर आपने पढ़ लिया होगा। सो गाइज, मेरे पास आज अमेजन से एक बॉक्स आया है, एक बड़ा सा बॉक्स जिसमें एक प्रोडक्ट है जो मैंने ऑर्डर किया था आज से कुछ 2 से 3 दिन पहले, और आज वो मेरे पास डिलीवर हो गया है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ वो प्रोडक्ट शेयर किया जाए, जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है वो बॉक्स आपने थंबनेल पे देख लिया हो अगर मैंने डाला होगा, अगर नहीं भी डाला तो अभी मैं आपको दिखा दूंगा। उसी के साथ साथ ये प्रोडक्ट मेरे पास आज आ चुका है और मैं करने वाला हूँ इसकी अनबॉक्सिंग और करूंगा आपके साथ शेयर, ताकि ये प्रोडक्ट अगर आपके किसी काम का है तो आप भी इसको ऑर्डर कर सकें, इसकी डिस्क्रिप्शन थोड़ी सी मेरे वीडियो के थ्रू ले सकें। और अगर आपके किसी दोस्त को ऐसा कोई प्रोडक्ट पसंद है तो ये वीडियो कृपया करके उसके साथ जरूर से शेयर कीजिएगा, क्योंकि आई विल ट्राई माई बेस्ट टू गिव ईच एंड एवरी डिटेल ऑफ द प्रोडक्ट। सो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और जल्दी से करते हैं अनबॉक्सिंग। मेरे से भी वेट नहीं हो रहा प्रोडक्ट को खोलने के लिए, क्योंकि मैं भी काफ़ी टाइम से सोच रहा था इसको मंगाने का, ताकि ये मेरे एक रूम में एक डेकोरेटिव आइटम तो बन ही सके और उसी के साथ साथ जो इसकी यूसेज है उसका मैं आनंद उठा सकूं। तो चलते हैं जल्दी से टेबल की तरफ जहाँ पे वो पड़ा है बॉक्स, और करते हैं उस बॉक्स की अनबॉक्सिंग। सो गाइज, ये रहा वो बॉक्स जिसका आपको भी बेसब्री से इंतजार था और मुझे भी इंतजार हो रहा है इसको खोलने के लिए। तो साइज आप देख सकते हैं, इतना बड़ा ये बॉक्स है। जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और इसके अंदर के प्रोडक्ट को बाहर निकाल देते हैं इस बॉक्स में से। सो अनबॉक्सिंग करने के लिए मेरे पास है रॉयल एनफील्ड की चाबी, जिससे हम करने वाले हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं। सो गाइज, काफी मेहनत के बाद ये बॉक्स खुल चुका है और आई कैन सी द फर्स्ट लुक। ऐसा नहीं दिखाऊंगा, थोड़ा सा सिनेमैटिक वे में दिखाऊंगा। कैसी लगी अनबॉक्सिंग जरूर से कमेंट सेक्शन में बताना। और पैकेज मेरे पास आ चुका है, अनबॉक्सिंग इसकी मैं कर चुका हूँ और पैकेज बहुत ही प्रीमियम है। यहाँ पे आपको बोट की ब्रांडिंग मिल जाती है, यहाँ पर आपको गुरु रंधावा मिल जाता है। लोग कहते हैं कि क्या कहते हैं, कंपनी क्लेम करती है कि ये गुरु रंधावा अप्रूव्ड है, गुरु रंधावा इज द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ दिस प्रोडक्ट। एंड पीछे भी आपको यहाँ पर आपको मिलता है गुरु रंधावा, उसी के साथ साथ पीछे आपको मिल जाता है कार्तिक आर्यन, और ये दोनों इसी प्रोडक्ट के ब्रांड एम्बेसडर्स हैं और दे अप्रूव दिस प्रोडक्ट। पैकेज बहुत ही प्रीमियम है। यहाँ पर रेड कलर की एक कलर स्कीम दी गई है, इसके साथ मैचिंग, जैसे आप देख सकते हैं कि बोट का जो ए है वो रेड है, यहाँ पर उसके साथ मैचिंग कलर स्कीम, बिकॉज पूरा जो
पैकेज है वो ब्लैक है और यहाँ पर थोड़ा सा कंट्रास्ट के लिए दोनों साइड्स पे रेड दिया गया है। सो गाइस, बॉक्स के अगर हम नीचे थोड़ा सा देखते हैं तो यहाँ पर हमें मिल जाती हैं इस प्रोडक्ट की थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन, जो मैं आपको अभी बता देता हूँ। साथ ही साथ कंपनी ये क्लेम करती है कि प्रोडक्ट इज लाउड 14 वॉट्स की डायनामिक स्टीरियो स्पीकर विद पावरफुल बास यहाँ पर आपको मिलता है। इसी के साथ साथ IP x5 रेटेड वाटर रेजिस्टेंट है, वाटर रेजिस्टेंट प्रोडक्ट है। इसी के साथ साथ इजी टू यूज है, यहाँ पर थर्ड जो स्पेसिफिकेशन है वो है इजी टू यूज, सुपर कंट्रोल्स फॉर स्विफ्ट फंक्शनिंग। उसी के साथ साथ टॉक एम्बेडेड माइक्रोफोन फॉर कॉन्फ्रेंस कॉल्स। अगर मैं ब्लूटूथ से ही इस प्रोडक्ट को कनेक्ट करता हूँ और कोई कॉल्स वगैरह मैं अटेंड करना चाहता हूँ तो इसी के अंदर माइक्रोफोन जो है दिया गया है, मैं आराम से अपनी कॉल्स अटेंड कर सकता हूँ। एक्सटेंडेड इनक्रेडिबल 3000 mAh बैटरी, 3000 mAh की बैटरी है जो आई एम श्योर चलने वाली है काफ़ी लंबी। उसी के साथ साथ नॉन स्टॉप अप टू 8 आवर्स ऑफ नॉन स्टॉप प्लेबैक, 8 घंटे तक मैं गाने लगातार चला सकता हूँ। आई नो, अगर मैं वैसे तो ये जो प्रोडक्ट है कंपनी क्लेम करती है कि आप अगर कोई पार्टी वगैरह कर रहे हैं, लंबी पार्टी है, अच्छी पार्टी है, गैदरिंग है 40 से 50 बंदों की, तो ये प्रोडक्ट वहाँ पर ज़रूर से ज़रूर यूज़ हो सकता है। लेकिन मैंने फ़िलहाल इसको मंगाया है अपने सोलो पर्सनल यूज़ के लिए, बिकॉज मैं पसंद करता हूँ एक अच्छी साउंड सुनना, एक क्लैरिटी जहाँ मिले, एक डिसेंट बेस मुझे मिल जाए वहाँ पर। और उसी के साथ साथ 8 घंटे तो खैर कोई गाने सुन नहीं सकता इकट्ठे, लेकिन फिर भी कंपनी ने चीज़ दी है और अच्छी चीज़ दी है, 8 घंटे का नॉन स्टॉप प्लेबैक। सो बिग थम्स अप फॉर बोट टू प्रोवाइड सच अमेजिंग फीचर्स इन दिस वन पैकेज। यहाँ पर दिया गया कस्टमर कंप्लेंट्स के बारे में, अगर आपकी कोई कंप्लेंट रहती है तो यहाँ पर आप डिटेल्स ले सकते हैं पूरी पूरी। पैकेजिंग कंटेन्स, ये बढ़िया चीज़ है, पैकेज के अंदर आपको स्टोन 1000 स्पीकर जो कि मॉडल नंबर है, जो मेन स्पीकर है वो आपको मिलता है। उसी के साथ साथ माइक्रो यूएसबी केबल फॉर चार्जिंग और 3.5 mm का ऑडियो केबल मिलता है आपको, जो आपकी नॉर्मल ऑक्स होती है वो आपको उसमें प्रोवाइड होगी। और साथ ही साथ यूजर मैनुअल आपको मिलती है। बॉक्स के बारे में थोड़ी और डिटेल दूं तो बॉक्स बहुत हैवी है। अभी मैं जब आपको डिटेल बता रहा था तो मुझे महसूस हुआ कि हाँ यार बड़ा हैवी बॉक्स है। सो गाइस, नाउ इट्स टाइम कि इसको कर दिया जाए अनबॉक्स और बढ़ा जाए मेन प्रोडक्ट की तरफ। तो आई कैन सी यहाँ से खुलेगा। सो गाइस, टोटल रेड बॉक्स काफी इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। यहाँ से इसकी ओपनिंग है। So guys, here's the first look। ग्रीन हैंडल है यहाँ पर जिसके जरिए मैं इसको करने वाला हूँ पुल, और नाइस फुल सिक्योरिटी के साथ ये आया है। आप देख सकते हैं थर्मोकोल दोनों तरफ। इसको यहीं डिस्प्ले में रखते हैं, तब तक थोड़े से बॉक्स कंटेंट्स के बारे में बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक छोटी सी यूजर मैनुअल आपको मिलती है जिसमें बेसिक चीजें आपको बताई जाएंगी, कैसे यूज करना है, क्या सब कुछ है। तो ये आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। आप इसको रखेंगे साइड में। नेक्स्ट थिंग इज दिस इज द वारंटी कार्ड। 1 साल की आपको यहाँ पर वारंटी मिलती है। ये कार्ड आपने संभाल के रखना है। वारंटी की डिटेल्स यहाँ पर दी गई है नीचे। फोन नंबर है, वेबसाइट वगैरह सब कुछ यहाँ पर दिया गया है, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इन केस ऑफ एन इशू। इसको भी रखेंगे साइड में। छोटी छोटी 2 चीज़ें और मुझे यहाँ नज़र आ रही हैं, जैसे कि मैंने पहले भी बॉक्स के ऊपर पढ़कर बताया था। दिस इज द यूएसबी केबल फॉर चार्जिंग एंड दिस इज द 3.5 mm जैक ऑक्स। तो आप ऑक्स से भी, ब्लूटूथ है इसमें वैसे, लेकिन आप ऑक्स से भी चाहें तो इसको कनेक्ट कर चला सकते हैं। तो उसी के साथ साथ इसको रखते हैं साइड में। बॉक्स हो चुका है खाली। बढ़ते हैं अपने मेन प्रोडक्ट की तरफ, जो कि है ये आपके सामने। थर्मोकोल हम हटाएंगे। सो गाइज, हियर्स द फाइनल प्रोडक्ट। जैसा कि मैंने बताया, टच एंड फील इज़ वेरी नाइस, वेरी अमेजिंग। बोट की ब्रांडिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर जैसे मैंने अभी बताया कि एक टेक्सचर दिया गया है, प्रोटेक्शन में भी मदद करेगा और दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो गाइज, इस साइड पे अगर आप देखें तो यहाँ पर मिल जाते हैं सारे बटन्स, कंट्रोल्स आपको यहाँ मिलते हैं। ये जो 2 ऊपर नीचे वाले बटन है, यहाँ पर आप वॉल्यूम तेज़ और कम कर सकते हैं। उसी के साथ साथ सॉन्ग आगे पीछे कर सकते हैं। इस साइड में जो है प्ले, पॉज और स्विच ऑफ आप कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ द लास्ट, यहाँ पर आप म्यूट और अनम्यूट कर सकते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पीछे अगर आप देखें तो आपको यहाँ पर ऑक्स और चार्जिंग पोर्ट लगाने का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। और ठीक है, काफ़ी अच्छी जगह दिया गया है। जैसे अगर चार्जिंग जो सॉकेट है वो पीछे की तरफ है, तो आप ऐसे इसको लगाकर, पीछे चार्जिंग लगाकर सामने से सॉन्ग्स का मज़ा उठा सकते हैं। उसी के साथ साथ पीछे थोड़ी सी ओपनिंग है, यहाँ पर शायद हीट वगैरह जो प्रोड्यूस होती है उसके एग्जिट के लिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर कुछ नहीं है सिवाय
प्रीमियम एक टच के, अच्छा टेक्सचर यहाँ पे दिया गया है, प्रोटेक्शन में भी मदद करेगा और तो और दिखने में भी काफ़ी अच्छा है और ग्रिपिंग के लिए भी काफ़ी अच्छा है। जैसे मैंने यहाँ से इसको पकड़ा है, अक्सर आदमी साइड से पकड़ता है, बाकी हैंडल यहाँ पे दिया गया है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। और लेकिन ये जो साइड में इन्होंने बनाया है ये काफ़ी अच्छा है। उसी के साथ साथ फ्रंट लुक आपने देख ली है, 2 स्पीकर्स मुझे नज़र आ रहे हैं और आगे है बड़ी सी ग्रिल और यहाँ से आपको मिलेगा बढ़िया साउंड का आउटपुट। और इसमें कुछ नहीं है, नीचे की तरफ अगर मैं देखूँ तो नीचे 2 ये वो है स्टैंड टाइप की, जब आप रखते हो किसी भी गंदी जगह भी रखो तो कोई ऐसा इशू नहीं आएगा। यहाँ पे अलग से उभार के स्टैंड दिए हुए हैं, तो नो इश्यूज नो वरीज। तो ये प्रोडक्ट जो है अनबॉक्स हो चुका है, आपके सामने है। थोड़ी सी डिटेल्स इसकी मैं और देता हूँ, फिर चलेंगे इसके आउटपुट की तरफ और स्टार्ट करेंगे इसे। सो गाइस, स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर बटन्स दिए गए हैं, इस बटन को हम करेंगे लॉन्ग प्रेस और ये हो जाएगा स्टार्ट। Power on. You've plugged into Nirvana. सो गाइस, पावर ऑन हो चुकी है और अब इसको करते हैं ब्लूटूथ से कनेक्ट और सुनते हैं ऑडियो। सो गाइस, मैंने अपने लैपटॉप के ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लिया है इस ब्लूटूथ स्पीकर से और आउटपुट का वक्त आ चुका है। एनसीएस का जो यूट्यूब पेज है वो मैंने खोल लिया है और एनसीएस का मैं गाना प्ले करूंगा, आपने ऑडियो सुननी है और बेटर एक्सपीरियंस के लिए आप ईयरफोन्स अगर आसपास पड़े तो लगा लो और लेट्स प्ले द सॉन्ग एंड लिसन। सो ये जो इनका लास्ट एक दिन पहले का गाना आया हुआ है कोई, ये प्ले करते हैं। सो गाइज, आई होप आपको ऑडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी नहीं बहुत अच्छी लगी होगी, क्योंकि मैंने जैसे कि सुना और कैमरा अगर इतना जस्टिस ना कर पाया हो तो अगर मैं अपना रिव्यू दूं तो ऑडियो इज क्रिस्टल क्लियर, डिसेंट अमाउंट ऑफ बेस जैसा कि मुझे चाहिए था और बहुत लाउड ऑडियो है। अभी ये जो आपने वॉल्यूम सुनी ये इससे भी तेज और वॉल्यूम हो रही थी, लेकिन दिस वॉज डिसेंट क्योंकि पड़ोसी भी हैं आसपास। तो इसी के साथ गाइज प्रोडक्ट आपके सामने मैंने पूरा रख दिया है और बहुत अच्छा प्रोडक्ट है अब तक जहाँ तक मैंने इसको गो थ्रू किया है, और मैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा करूंगा और आप तक पहुंचाता रहूंगा। और अगर इसके डेली जो ओवरव्यू उसका निकल के आता है, जैसे अभी तो मैंने आपको एनसीएस का गाना सुनाया, पंजाबी गाने जो कि फेमस है अच्छे म्यूजिक और बेस वगैरह के लिए, वो मैं एक बार इसमें प्ले करके जरूर से देखूंगा। और उसका अगर आपको रिव्यू चाहिए तो वो आपको मिल पाएगा मेरे इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम हैंडल स्क्रीन पे कहीं पे आ रहा होगा और उस पे जाके मुझे फॉलो कर लो, वहां पर इसका पंजाबी गानों का साथ रिव्यू मैं डाल दूंगा, वो आप देख लेना। सो गाइस, प्राइसिंग के बारे में अगर मैं बात करूं तो मेरा जो बिल कटा है वो 3000 रुपये का बिल कटा है फिलहाल। अभी जो मैंने अमेजोन पे देखा तो लिमिटेड टाइम डील चल रही है, सिर्फ 2700 में ये स्पीकर हो सकता है आपका, और कुछ दिन पहले जब मैंने देखा था तो 2400 में भी ये अवेलेबल था। आप अमेजोन पे जाइए, डेली जाइए, चेक कर, अगर आपने खरीदना है तो डेली वहां पर चेक कीजिए और आपको बेस्ट डील जरूर मिलेगी। मुझे 3000 का ये पड़ा है और आई एम काइंड ऑफ सेटिस्फाइड विद इट। और जो प्रोडक्ट का लिंक है वो रहेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां से आप सीधा प्रोडक्ट पे पहुंच जाएंगे, बेस्ट प्राइस जो चल रहा होगा उसमें आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ वीडियो को करते हैं एंड। आई होप आपको वीडियो जरूर से पसंद आई होगी, ऑडियो आउटपुट भी पसंद आया होगा और उसी के साथ साथ जो मेन चीज थी अनबॉक्सिंग वो भी अच्छी लगी होगी। तो कुछ भी इनमें से अच्छा लगा हो तो यार एक लाइक दबा जाना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि ऐसे ही अच्छा कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहूंगा, नए नए प्रोडक्ट्स, नए नए इवेंट्स, नई चीजें आपके लिए इस चैनल के थ्रू आती रहेंगी। जल्दी से सब्सक्राइब दबा दो और कोई भी अगर आपका सुझाव है तो नीचे कमेंट करना ना भूलिए। सो गाइस, मिलेंगे आपसे ऐसी किसी अच्छी वीडियो में। टिल देन, अमन सिंह साइनिंग ऑफ, बाय बाय।